तो गाइस आप लोग इंजन का साउंड सुन लिए और ये देखिए ये मैनीपुल का नट ढीला है। ये मैनीपुल का नट टाइट करने के बाद मैं फिर से एक बार स्टार्ट करके देखेंगे इंजन का साउंड वैसे के वैसे है या नहीं। तो इसको मैं फाइनली टाइट कर लेते हैं, ठीक है। उसका बाद आप लोगों को इंजन का साउंड सुनाएंगे और ये इंजन में क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत है, आपको पार्ट टू पार्ट दिखाएंगे और बताएंगे। तो मैं इसको टाइट कर लिए हैं। अब मैं करेंगे इसका इंजन स्टार्ट और इसका ये बीज वाला इंजन का बीज वाला पार्ट से चिक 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 आवाज़ आ रहा है। तो फाइनली गाइस मैं इसका टैबिट कवर खोलने जा रहा हूँ और ये टैबिट कवर खोलने के बाद देखेंगे कोई रॉकर व्हील से नीचे उतर गया या क्या प्रॉब्लम है, नहीं है, सब देखेंगे। और ज़्यादा क्लियर रहने से भी एडजस्ट वाल्व ऐसा हुआ जाता है और पुश रॉड टेढ़ा हो जाने से भी ऐसा होता है। तो देखते हैं क्या हुआ। ये टैबिट कवर खुल गया है। आप इंजन घुमा घुमा के थोड़ा चेक करेंगे ये इसका रॉकर कोई ढीला है कि टाइट है, पूरा चेक करेंगे, ठीक है। तो आपको फास्ट 1.6 टाइमिंग में लाना है और 1.6 चेक कर लेना है। उसके बाद आपको 2.5 लेके आना है, 2.5 चेक कर लेना है। उसके बाद आपको 3-4 टॉप पे लाना है पिस्टन और उसको भी आपको चेक कर लेना है, ठीक है। इसी तरह आप पूरा चेक कर लोगे, पूरा एकदम जो कोई भी व्हील में ज़्यादा क्लियर और व्हील जाम भी नहीं होना चाहिए। और ये देखिए ये गैस्केट यहाँ से पूरा इधर उधर से पानी मार के थोड़ा सा स्टार्ट रख के पानी मार के चेक करोगे। तो फाइनली गाइस इसका गैस्केट कटा है और ये कंप्रेसर वाला पाइप खोल के पता चल गया, आप लोगों को साउंड सुनाई दे रहा होगा। तो गाइस आप लोग का साथ भी यही सब प्रॉब्लम होता है तो आप लोग सीधी गैस्केट चेंज कर लीजिए और गैस्केट चेंज करने के बाद अच्छा से टैबिट मिला दीजिए और अच्छा से हेड का बोल्ट टाइट कर दीजिए। आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आपका इंजन से अगर छिक छिक करके ऐसे जैसे आप लोगों को सुना है ऐसे अगर आवाज़ आता है तो आप लोग सीधे आप लोग गैस्केट चेंज कर लीजिए और अच्छा से टैबिट मिला दीजिए। और ये एक क्रेन का इंजन था, मैं आप लोगों को जो दिखाया ये एक क्रेन का इंजन था, 10 टन का क्रेन है उसका इंजन था, ये हीनो इंजन लगा हुआ है उसमें। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब जरूर करो। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय।